नमस्कार दोस्तों। आज हम बात कर रहे हैं एक कम जाने पहचाने लेकिन बेहद चमत्कारी पौधे की, ल्यूकास, जिसे हिंदी में द्रोण पुष्पी कहा जाता है। ये पौधा दिखने में तुलसी जैसा होता है और आयुर्वेद में इसका इस्तेमाल सर्दी, खांसी, बुखार और त्वचा रोगों के इलाज में होता है। ल्यूकास के पत्तों को उबालकर उसका काढ़ा पीने से इम्यूनिटी मजबूत होती है और पुराने बलगमी खांसी में राहत मिलती है। इसके पत्तों का पेस्ट त्वचा पर लगाने से घाव, खुजली और सूजन में भी फायदा होता है। तो अगली बार जब आप किसी खेत या बगीचे में ये पौधा देखें तो पहचानिए इसकी शक्ति। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और आयुर्वेदा सीक्रेट्स को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।